बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम नाजरीन जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे गिरते बालों के लिए टिप्स बदनुमा होंठों के लिए टिप्स चेहरे की रंगत निखारने के लिए टिप्स अगर हाथ या पांव जल जाए तो क्या करना चाहिए इन तमाम मसाइल का हल मिनटों में जानिए गिरते बालों के लिए टिप्स नंबर एक बालों में खुश्की हो या बाल बहुत ज्यादा गिरते हों या लंबे नहीं होते तो सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पहले बाल संवारने की आदत बनाएं और बाल संवारते वक्त अपने बालों में कंघी या बुरश हल्के हाथों से फेरते जाएं ताकि बाल गिरने या टूटने का निशान ना हो कम से कम सौ मरतबा सुबह और सौ मरतबा रात को इसका फायदा ये होगा कि इस तरह हल्के हाथ से ब्रश करते रहने से एक तो बालों में मौजूद खुश्की के जरात निकल जाएंगे और कमज़ोर बाल झड़ जाएंगे और नए बाल निकलना शुरू हो जाते हैं दूसरा अहम फायदा ये होगा कि ब्रश से इस तरह सर का मिसाज होगा जिससे ताज़ा खून सर की तरफ आता है और दुराने खून तेज़ होने की वजह से बालों की जड़ों को तकवीयत मिलती है और नए बाल मज़बूत स्या और घने होते हैं बदनमा हंटों के लिए टिप्स नंबर दो पेट्रोलियम जेली सादा जिसमें किसी किस्म की खुशबू शामिल ना हो मुनासिब मक़दार में लेकर इसमें चंद कतरे अर्क के गुलाब डाल दें और थोड़ी मक़दार में शहद डालकर तीनों को अच्छी तरह से हल करें रात को सोते वक्त इसे अपने होंटों पर लगाएं होंट नरम व मुलायम और खूबसूरत हो जाएंगे चेहरे की रंगत निखारने के लिए टिप्स नंबर तीन पिसी हुई कॉफ़ी में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल मिक्स करके चेहरे को इससे मसाज करें ये चेहरे में मौजूद खून की गर्दिश में तेजी पैदा करता है जिससे चेहरे की रंगत निखरती है जिल्द गोरी और सफ़ेद हो जाएगी अगर हाथ या पाँव जल जाए तो क्या करना चाहिए टिप्स नंबर चार अगर किसी के हाथ या पाँव जल जाए तो फौरन पानी में नमक घोलकर इस जले हुए हिस्सा पर लगाने से छाला नहीं बनेगा और जलन में भी कमी होगी उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो अपने रिलेटिव को व्हाट्सएप इंस्टाग्राम फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आंदा भी ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहें अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़